के लाई थी मैम उनको। और मैम यही हुआ था 26 जनवरी 2021। राइट, सो ही शेयरिंग अबाउट दैट ओनली बेटा। गुड मॉर्निंग मैम। गुड आफ्टरनून मैम। गुड आफ्टरनून। गुड आफ्टरनून मैम। मैम वी आर प्राउड ऑफ पुलिस एंड मैम नरेंद्र मोदी जी मैम, उन्होंने 1 ईयर में ही मैम किसानों को हमारे देश से निकाल दिया। देश से निकाल दिया? If किसान will not be there, who's going to farm? Think about that. We get गलती से बोल दिया। हाँ नहीं निकालो नहीं उन्हें। एंड मैम अब तो ना मैम किसान को निकाल देंगे तो मैम खाना नहीं होगा। ये जो हमारी सब्जी वब्जियां मैम वो भी नहीं आएंगे। Absolutely. Yes, ma'am. So everyone has important role, you know, in the economy to play. So farmers are the important ones. हमारा country agriculture. मैम हर एक चीज का, मैम हर एक चीज का मैम कोई important. Yes, ma'am. मैम हर एक चीज का एक importance होता है. Yes, एक मैम use होता है उसका. Right. मैम कभी ना कभी तो काम जरूर आते हैं. So true. I'm facing a bit of a network issue. I'll just rejoin the meeting. Okay, just give me a second, please. Okay, ma'am. Yeah. Okay, so we begin with the session. We had a good discussion for ma'am, please mark my presenter. I'm taking the discussion. Sorry, ma'am, main you keh rahi hu ki humne patience pe kara tha ma'am discussion. Right, definitely. हमने last time patience किया था तो आज हम उसका एक extension कर रहे हैं थोड़ा सा, ठीक है? I'll just mute you all and then I'll play the video. So we begin with the video today's session. Yes, ma'am. No, ma'am. Okay. So I'll play the video for you all. Just watch it. There is no wording in it. It's just like a picturization. Just watch it. Okay, just give me a thumbs up if the screen is visible to you all. Okay, Niyati, Samak, Shimani, thank you. I'll just play the video. You have to watch it, okay? Isme, just watch the story. They are not speaking anything.
So what do you think the story was about? Anyone would like to share? Okay, Shaurya. Ma'am? Hanji? Yes, Shaurya? मैन होता है उसकी मैम लेग्स जो होते हैं वो पैरालाइज्ड होती हैं इसलिए वो मैम ना मैम रन कर पाता ना मैम वॉक कर पाता बट मैम वो गिव अप नहीं करता एंड मैम कोशिश करता है चलने की एंड मैम जिम जाता है एंड मैम बहुत कोशिश करता है कभी गिव अप नहीं करता तो एंड में मैम उसकी मेहनत मैम रंग लाती है और मैम फिर वो And he starts running back on the track. दौड़ने लगता है. Right. Great. Okay. So Maya. मैम वो रेस में करना चाहता था उसने फिर वो चल नहीं पाता था उसने प्रैक्टिस करी और कभी भी गिव अप नहीं किया और मैम वो अब चल सकता है आराम से. Right. So in the story, if you saw in the beginning, when he woke up, he was almost in tears, which means ki pehle wo chal sakta tha, but because of some tragedy happened in life, because of which he was unable to move and his legs got paralyzed, right? And then in one scene, we also saw that he was watching the race, so which means he was also a runner, right? Yes, ma'am. And then... Okay, and then what had happened was... he experienced anger, usko bahut gussa bhi aata. When he was paralyzed, he could not run. He was not happy also. But then he tried working over it. And as you all said, he never gave up. So what did we learn from the theme and the story was never give up in life. But the question now is that why do we give up in life? Kya reasons hote hain jis wajah se hum give up karte hain life mein for things? Kasaf? Fatima? Yeah. मैम ये स्टोरी मैम हमें ये सिखाती है कि मैम हमें ही मैम कभी हार नहीं माननी चाहिए जो हम नहीं कर पाते हमें उसको ट्राई करना करते रहना चाहिए एक दिन हम वो जरूर कर पाएंगे अब क्वेश्चन ये था फातिमा कि हम गिव अप क्यों कर देते हैं लाइफ में क्या रीजन होता है जब हम गिव अप करते हैं मैम हम गिव अप इसलिए कर देते हैं कि हमें लगता है अब छोड़ दो इसको हमें नहीं करना चाहिए हमसे नहीं हो पाएगा हम कितना भी कोशिश कर ले हमसे नहीं हो पाएगा चलो हम गिव अप कर देते हैं द थॉट दैट यू सेड कि हमसे नहीं हो पाएगा इज व्हाट इंसिस्ट्स अस टू गिव अप ओके अमृता या मैम हम लोग ना मतलब उस उसके इमोशंस से देखने के लिए ऐसा लग रहा था कि मतलब वो बहुत परेशान हो चुका है मतलब उस चीज को करते हुए वो ट्राई करता जा रहा है पर उससे नहीं हो रहा फिर उसने फिर भी हार नहीं मानी उसने इतनी प्रैक्टिस करी और फाइनली जब वो मतलब चलने लग गया फिर वो बहुत ही खुश हुआ तो हम क्यों गिव अप करना शुरू कर देते हैं If you can answer this question, Amrita. Because we think that we cannot do this work. हम नहीं कर सकते. Right. So somewhere our thought, our belief कि हम नहीं कर सकते, give up करने पे हमें like मजबूर करता है या कभी-कभी हम अपने पे विश्वास नहीं कर सकते. As a result of which we start giving up. Vihan, what else could be the reason when we give up? Ma'am. अगर हम किसी चीज में एक बार हार जाते हैं तो फिर हमें लगता है कि ये हमसे नहीं हो पाएगा हम हारते ही रहेंगे ऐसे ही तो इसलिए फिर हम गिव अप कर देते हैं डेफिनेटली अगर हम एक बार गिव अप करते हैं तो क्या होता है हमारे माइंड में बैठ जाता है कि हम नहीं कर सकते तो नेक्स्ट टाइम कोई और सिचुएशन आएगी तो हमारा जो पिछला हमारे माइंड में है ना कि हम नहीं कर पाएंगे वही ओवररन करता रहेगा और हम एक्चुअली कुछ नहीं कर पाएंगे सो सी जब हम गिव अप एक बार करते हैं तो वो धीरे धीरे वो प्रोसेस बनता जाता है हम हर चीज में हर चैलेंज में गिव अप करना शुरू कर देते हैं एंड एज अ रिजल्ट क्या होता है हम एक्शन नहीं लेते और डेफिनेटली हमारा कॉन्फिडेंस भी कम होता जाता है ओके अनंत
मैम इस स्टोरी में था मैम, शायद से वो रनर बनना चाहता था लेकिन वो बन नहीं पा रहा था क्योंकि मैम उसके लेग्स पैरालाइज थे, और मैम वो बार बार रोज प्रैक्टिस करता था उन ड्राम्स पे, तो मैम बीच में उसने मैम वो जो स्टैंड रहा था मैम वो खरीदा, उनसे ट्राई किया और मैम वो चलने लगा। उसके बाद मैम कि मैम जैसे वो आगे बढ़ता गया उसने प्रैक्टिस चालू रखी अपनी, जिससे मैम wait you're talking for the story but my question is that why do we give up? Ma'am, we give up because we don't have self-confidence. Ma'am, हमें confidence नहीं होता. Ma'am, कि अगर हम एक बार हार गए तो जिनमें confidence होता है वो फिर से try करते हैं, लेकिन ma'am जिनमें नहीं होता वो फिर से try नहीं करते, वो give up कर देते हैं. Definitely. So, अगर हम give up करते हैं तो हमारे confidence पे भी असर आता है और हमारे self-belief पे भी. So, can you see, हम अपने पे विश्वास करना छोड़ते जाते हैं, हमारा confidence कम होता जाता है, तो as a result क्या होता है, हम action ही नहीं लेते. So, जब हम life में give up करना शुरू कर देते हैं तो हम action लेना भी रोक देते हैं और हम हर चीज से और ज्यादा डरने घबराने लग जाते हैं कि कोई डिफिकल्टी आएगी तो हम घबराने लग जाएंगे, बल्कि उसको फेस करके सॉल्व करने की कोशिश नहीं करेंगे. अब दूसरी साइड सोचो कि अगर हम गिव अप नहीं करेंगे तो ये लाइफ में हमें कैसे हेल्प करेगा. प्रांची, अगर हम गिव अप नहीं करेंगे तो हमें ये लाइफ में कैसे हेल्प करेगा? अगर हम गिव अप नहीं करेंगे तो हमें बहुत सारी चीजें हम कर सकते हैं अगर हम गिव अप नहीं करेंगे तो. Like उसने गिव अप नहीं किया तो वो दौड़ने लगा. अगर हमारे हैंड्स पैरालाइज्ड हैं, अगर हम उन्हें कोशिश करेंगे हिलाने की तो वो हिल सकते हैं. Definitely, yes. तो इट मींस यू वांट टू से कि जब हम गिव अप नहीं करते तो हम जो चीज करना चाहते हैं उसके लिए हम कोशिश करेंगे और ये भी हो सकता है कि उसे पा भी नहीं, right? Yes, ma'am. Okay. Anyone else has anything to add on? Manchika, you want to add something? मैम हम गिव अप इसलिए कर देते हैं बिकॉज मैम अगर हम एक चीज को करते हैं मैम अगर उसमें हार जाते हैं तो मैम उसे एक और बार हम ट्राई करते हैं, बट मैम फिर भी हम हार जाते हैं तो मैम उस चीज से हमारा कॉन्फिडेंस धीरे धीरे उठने लग जाता है, मैम फिर हम छोड़ देते हैं कि यार अब इसमें हम कर तो नहीं पाएंगे, तो फिर मैम उसमें आउट हो जाते हैं, फिर गिव अप कर देते हैं उस चीज को. राइट, तो अगर हम गिव अप नहीं करेंगे तो ये कैसे हेल्प करेगा वंशिका हमें? अगर मैम गिव अप नहीं करेंगे, मैम उसी चीज को बार बार प्रैक्टिस करेंगे तो मैम वो चीज हमें बहुत ही अच्छी तरीके से आ जाएगी, मैम फिर वो आगे तक के लिए हमें याद रहेगी. Definitely. I just got an answer in the chat for कि हम गिव अप क्यों करते हैं. So the reason is that situation is hopeless, no point, forget the whole thing, why bother, not worth it. So these thoughts. Okay, now situation becomes hopeless because we see it that way. ओके okay, क्योंकि हम डर जाते हैं, हम घबरा जाते हैं. तो मेजरली अगर आप देखोगे तो या तो यहाँ आपके थॉट्स हैं यहाँ पर, ठीक है, जो आपको रोकते हैं क्योंकि आप अपने पे विश्वास नहीं करते, या कोई आपको बोल दे ना आपसे नहीं होगा तो आप तब भी गिव अप कर देते हो. सो इट इज ऑल अबाउट वॉट वी थिंक एंड वॉट अदर्स पुट इन आवर माइंड एंड वी स्टार्ट थिंकिंग. ओके, सो इन बोथ द सिचुएशंस इट हैपेंस. तो जब हम सिचुएशन को जब मैं लेबल करते हूँ ना होपलेस है, तो मैं अपने आप को ना सटली ये कहना चाह रही हूँ कि कुछ था ही नहीं उसपे इन्वेस्ट करने के लिए. तो मैं यहाँ पर क्या कर रही हूँ, मैं सिचुएशन से मुझे गिल्ट ना हो कि मैंने ट्राई नहीं किया ना, तो मैं अपने गिल्ट से बाहर आने के लिए मतलब सिचुएशन को ऐसे लेबल कर रही हूँ. ओके, बिकॉज हैड इट नॉट बीन इम्पोर्टेंट तो आप पहले ही गो में ट्राई नहीं करते ना. आप खुद सोचो, कोई चीज आपके लिए इम्पोर्टेंट थी तभी तो आपने ट्राई करने की कोशिश की थी ना उसे, अगर वो नहीं होती तो आप पहले ही स्टेप पर ट्राई नहीं करते. Why in between we give up? Because we start fearing, we start losing our confidence. और अगर हम नहीं करेंगे लूज अपना कॉन्फिडेंस, या फिर अगर हम चाहते हैं कि सेल्फ बिलीव बना रहे, तो हमें एंड तक स्टे करना बहुत इम्पोर्टेंट होता है. सो वी शुड नॉट गिव अप. Why? Because it will raise your confidence. And another important thing, अगर let's say कोई छोटी सी problem था, ठीक है, आपने उसको solve करा, तो आपके mind में क्या हुआ? You had a feeling of happiness कि आपने कुछ achieve किया. तो जब next time कोई challenge आएगा ना, तब भी आप उसी feeling के साथ आगे बढ़ोगे happiness की, कि मैंने वो किया था ना solve, मैं ये भी try करती हूँ, मैं ये भी कर लूंगी. तो जब आप give up नहीं करते, आप try करते जाते हो, तो आपके mind में आपके brain को वो याद रहता है, और एज अ रिजल्ट वो हर प्रॉब्लम को देखता है कि ये चैलेंज है, मुझे इसे सॉल्व करना है, तो वो घबराता नहीं है.
सो अगर हम गिव अप नहीं करते तो हम और ज्यादा स्ट्रॉन्ग बनते हैं और सिचुएशंस को और अच्छे से फेस कर सकते हैं. ओके अंशिका वांट्स टू ऐड समथिंग. मैम मेरा भी इस जैसे मैम इस मैम मैन के साथ हुआ है मैम वैसे मेरे साथ भी है हुआ था मैम क्योंकि मैम जब मैं छोटी थी तो मेरी जो राइटिंग थी बहुत स्लो थी मैम वैसे तो मेरी मैं मुझे सब चीज आती थी एंड मैम मुझे आंसर्स भी आते थे सारे मेरी राइटिंग भी बहुत ब्यूटीफुल थी बस मैम मेरी राइटिंग ना बहुत स्लो थी इसलिए मैम मेरी बात यही बात सारी टीचर्स को अच्छी नहीं लगती थी तो मैम ये बात इस बात के लिए मेरी मैम ने मेरे फ्रेंड्स से कहा मेरे लिए मुझे बहुत बुरा लगा था उस टाइम एंड मैम देन मेरे फादर ने मुझे बहुत डांटा तब से मैंने मैम सोच लिया कि मैं अपनी स्पीड बढ़ाऊंगी एंड मैम मैंने बहुत टाइम सुलेख लिखी और मैंने ऐसे ही किया मैम तब मेरी मैम स्पीड बढ़ गई पर मैम मेरी राइटिंग ब्यूटीफुल नहीं रही बट मैम मैंने फिर दोनों की प्रैक्टिस की कि दोनों अच्छे रहें और आज मैम मेरी राइटिंग मैम मैं ऐसे को अपने दो दो ऐसे को मैम मैं एक ही मिनट में लिख लेती हूँ थोड़ी टाइम में लिख लेती हूँ मैम और मेरी राइटिंग ब्यूटीफुल भी आती है और मैम जल्दी भी आती है मैम मैम जैसे इस मैन के साथ दिखाया ऐसे ही मैम मेरे साथ हुआ था एंड मैम हमारे पास तो मैम हमारे पास तो पैर है मैम हाथ है और हमारे पास काफी चीजें इस मैन ने तो कोशिश की इसके पास पैर नहीं थे फिर भी तो मैम हमें तो अच्छे से कोशिश करनी चाहिए मैम हमारे पास तो सब कुछ है तो जितनी हम कोशिश करेंगे उतनी हमें सक्सेस मिलेगी मैम डेफिनेटली यस आई टोटली अग्री विद इट यस प्रांची I also relate with the same situation because of corona हम सब घर के अंदर बंद हो गए थे और कोई भी physical exercise नहीं हो रही थी तो उसकी वजह से मेरे पैरों में बहुत ज्यादा दिक्कत आने लग गई थी मैं अच्छे से चल भी नहीं पाती थी तो मैम मैंने बहुत ट्राई किया उसके बाद हमने थेरेपीज ली बहुत सारी एक्सरसाइज की और अब मैं अच्छे से चल भी पाती हूँ और अच्छे से जीने वीने उतर भी पाती हूँ और नेक्स्ट हमारे गिविंग अप का मतलब एक डर भी होता है क्योंकि जो लोग कहते हैं हमें कहते हैं कि आपसे नहीं हो पाएगा आप ये सारी चीजें छोड़ दो तो उसकी वजह से हमें एक डर लगने लगता है कि हम नहीं कर पाएंगे बिल्कुल भी तो हमें भी कभी भी गिव अप नहीं करना चाहिए अपनी लाइफ में उसके लिए हमें डरना नहीं चाहिए सबसे पहले है ना यस मैम डेफिनेटली अब सोचो कि अगर मुझे गिव अप नहीं करना लाइफ में ठीक है तो फिर मुझे क्या करना चाहिए ताकि मैं गिव अप ना करूं कभी व्हाट शुड आई डू What should you do? What will you do so that you don't give up? Samaksh? Yes, ma'am. ma'am, हमें सोचना चाहिए तो हमसे हो जाएगा और ये कितना easy है ma'am इसलिए हम ma'am कर सकते हैं इसको तो ma'am हम इसको कर सकते हैं आसानी से अगर ma'am हम सोचे कि ये आसान ज्यादा मुश्किल नहीं है हम इसको सॉल्व कर सकते हैं आसानी से तो ma'am हम इसको easily सॉल्व कर सकते हैं डेफिनेटली तो सबसे पहले हमारा थॉट प्रोसेस बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ कि हम अपने माइंड में ये डालें कि मैं कर सकता हूँ या मुझे ट्राई करना है तो आपका डर अपने आप डेफिनेटली निकल जाएगा एंड देन यू विल स्टार्ट बिलीविंग इन योर सेल्फ एंड यू विल वर्क टूवर्ड्स इट राइट अगर पहले डर जाओगे तो नहीं कर पाओगे और क्या करोगे समृद्धि सो दैट यू डोंट गिव अप मैम हमारे माइंड मैम एक फोबिया जैसा होता है कि मैम अब हम नहीं कर सकते इससे ज्यादा होगा ही नहीं तो मैम फिर पहले मैम जैसे लोग भी कहते हैं तो मैम उसके बाद हम डर जाते हैं उसके बाद हम उसको ट्राई नहीं करते तो मैम हमें किसी के सुनने नहीं चाहिए मैम हमें अपना ट्राई करते रहना चाहिए डेफिनेटली सो समृद्धि रेज टू इंपॉर्टेंट पॉइंट्स फर्स्ट Keep ignore when people say that you can't do it. And second, she said, keep practicing or keep trying or keep working for it. So yes, definitely. Now the next question is कि अगर मुझे give up करना नहीं, अगर मुझे सीखना है कि मैं कभी life में give up नहीं करूँ, तो मुझ में कुछ qualities होनी चाहिए, ठीक है? अब सोचो आप में क्या qualities होनी चाहिए, so that you don't give up.
what qualities you should have within yourself as a person so that you don't give up. Ya kya qualities aap apne mein nurture karna chahoge taki aap never give up ki skill ko aur zyada hone kar sako. Amrit? Ali after Amrit. Yes, ma'am. Yes, Amrit. So what will you do, beta? आप में क्या क्वालिटीज होनी चाहिए ताकि आप कभी गिव अप ना करो? मैम हमारे ये क्वालिटीज होनी चाहिए कि मैम अपना एक्सपीरियंस बता सकते हैं? अपना एक्सपीरियंस बेटा नेक्स्ट पार्ट है इसका. ओके, यू शेयर द एक्सपीरियंस. यस मैम. मैम पहले मैम हमारी मैम नर्सरी में मैम हम मैम लास्ट में नंबर आता था मैम हमारा मैम केजी और फर्स्ट में. मैम फिर हमने मेहनत करी और सेकंड में फिर हमने टॉप करा था. ओके, सो यू डिड नॉट गिव अप. ग्रेट. एंड मैम हम हमारा मैम कोई एक्सपीरियंस है कि मैम हम हमें ड्राइंग पहले अच्छे से नहीं आती थी, फिर हमने समर क्लासेस ली, अच्छे से ड्राइंग करना सीखा, फिर हम मैम अब खुद अपने आप अच्छे से ड्राइंग कर लेते हैं. ओके, नाइस. यू डिड नॉट गिव अप इन बोथ द एरियाज. ओके, सो व्हेन आई टॉक फॉर क्वालिटीज, सबसे पहले आपको याद है हमने लास्ट क्लास में पेशेंस किया था. सो पेशेंस इज वन ऑफ द इम्पोर्टेंट क्वालिटी if you don't want to give up. क्योंकि जब हमें patience होता है तो हमें पता है ना कि result आने में time लगेगा, तो patience होना बहुत important है. First quality is patience. Second, fearless. डरना नहीं है हमने. Okay? Third, learn from your mistakes. जरूरी तो नहीं ना जो task आप कर रहे हो उसमें आप successfully होगे, नहीं भी हो सकते. So learn from your mistakes. देखो कि क्या आप से मिस्टेक हुई है, क्या गलती हुई जो आप नहीं कर पाए, एंड रीवर्क ओवर इट. सो लर्न फ्रॉम योर मिस्टेक्स. अपार्ट फ्रॉम इट, परसिस्टेंस, कीप ऑन ट्राइंग इज परसिस्टेंस. परसीवरेंस, कि आपने कोशिश करते रहना है. ओके, सो ऑल दीज क्वालिटीज हेल्प यू टू बिकम अ स्ट्रॉन्ग पर्सन हु इज रेडी टू फेस चैलेंजेस एंड इज नॉट विलिंग टू गिव अप. नाउ आई वॉन्ट टू I request you to think of a situation where you never gave up. जैसे अमृता ने शेयर किया, प्रांची ने शेयर किया, अमृत ने शेयर किया. So ऐसे ही if you have any experience of yours or anyone around you wherein you saw that the person never gave up, please share that. Samiksha? You have any situation? मैम मेरी भी ड्राइंग पहले बहुत गंदी थी, मैं बिल्कुल ऐसे ही बना देती थी, लेकिन अब मैं बीच में मेरे को जैसे वेकेशन हुई थी तो तब मैंने इसकी बहुत प्रैक्टिस करी. मेरे को स्केल से बिल्कुल अच्छा नहीं लगता था ड्रॉ करना, मैं फ्री हैंड ड्राइंग करती थी तो वो सही से नहीं बनता था, तो अब मैं स्केल से अच्छे से ड्रॉ करती हूँ. ओके, और मेरे को पहले ड्राइंग अच्छी भी नहीं लगती थी, मेरे को बहुत इंटरेस्टिंग नहीं लगती थी, वो बोरिंग लगती थी. लेकिन फिर बाद में मैंने पहले बस मेरे को कलरिंग भी अच्छी लगती थी, लेकिन अब मेरे को ड्राइंग भी अच्छी लगती है. ओके, दैट्स नाइस. हार्दिक? यस. हार्दिक, आर यू शेयरिंग द इंसिडेंट्स? यस मैम. या प्लीज गो अहेड. मैम हमारे जब आए आए थे स्कूल में तो हमारे सेकंड तक बहुत अच्छे अच्छे मतलब मैं बहुत अच्छे अच्छे नंबर लाता था, फर्स्ट लाता था तो. लेकिन जब से लॉकडाउन लगा है तो मेरा मतलब कम हो गया है वो, तो फिर बीच में जब मेरा मतलब अब मेरा ट्यूशन लगाया है तो बीच में जब मेरा बहुत गंदे मार्क्स आए थे अभी, तो फिर मैम सब कह रहे थे कि तू मतलब आप पढ़ नहीं सकते, तो मतलब आप में इतनी ओवर कॉन्फिडेंस है. फिर मैं अब अच्छा पढ़ता हूँ, अब मैं हर क्लास में अब मैम मुझे गुड बोलती है. Wow, that's nice, Hardik. Great.
ओके वंशिका मैम मेरे ना एक बार मैं खेली थी तो मैम मेरे ना पैर में चोट लग गई थी तो मैम मेरे को डॉक्टर ने रेस्ट के लिए बोली थी बट मैम हमारी लोहड़ी सेलिब्रेशन होने वाला था तो मैम मैंने ट्राई किया बट मैम मैंने उसमें नहीं कर पाई तो फिर मैम मैंने ना हार मान ली थी तो फिर मैंने फिर से कहा कि एक बार ट्राई करते हैं कॉर्बेट डांस के लिए एंड मैम मैंने फिर से एक बार प्रिपेयर कर लिया मैम इंडिपेंडेंस डे के लिए. ओके दैट्स नाइस. इट वाज ग्रेट टू सी दैट यू डिड नॉट गिव अप एंड यू सेड लेट मी ट्राई दैट वाज अमेजिंग बिट. ओके समृद्धि मैम जब लॉकडाउन लगा था तो मैम उसके बाद मैम आलस पड़ गया था तो मैम फिर मैंने मैम सपोर्ट मैम योगा करना शुरू किया मैम स्टार्टिंग में मैम होता ही नहीं था मैम फिर मैम धीरे धीरे होने लगा. दैट्स नाइस. मैम ऐसे मैम मैं पहले ड्राइंग भी नहीं कर पाती थी मैम फिर मैम मैंने लॉकडाउन में मैम यूट्यूब से देख के मैम फिर ड्रॉ करना शुरू किया. ओके सो यूटिलाइज्ड योर दिस आई वुड से द स्क्रीन टाइम इन अ बेटर वे दैट वाज नाइस. ओके समक्ष मैम आई एम सक्षम. ओके मैम मेरे साथ भी दो चीजें हुई थी मैम मैंने एक्सपीरियंस कर रखी है मैम कि मैम जैसे पहले मैम मुझे नहीं आती थी मैम ज्यादा अच्छे से मैम पर जैसे मैम लॉकडाउन हुआ और मैम बहुत सारी मैम एक्टिविटीज आने लगी मैम कि मैम कुकिंग के लिए तो मैम मैंने कोशिश करी और मैम सबने मैम बोला कि बहुत डिलीशियस है तो मैम मैंने अपने ऊपर विश्वास करके ये कुकिंग करा था तो मैम और दूसरी चीज थी मैम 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 मेरी ड्रॉइंग मैम मीन्स ड्रॉइंग मैम खराब हो गई थी मैंने मैम रिपब्लिक डे के लिए रेडी करी थी मैम वो खराब हो गई पर मैम मैंने दोबारा से वो बना ली मैम ज्यादा मैंने मैम फियर नहीं लिया कि डरा नहीं मैम कि खराब हो जाएगा मैं क्या करूँ मैंने मैम दोबारा से बना ली उसे. ऑलराइट दैट्स नाइस. ओके नमन मैम हमारी ना कुछ दिन अभी कुछ साल पहले की बात है हमारे यहाँ बर्थडे पे चोट लग गई थी आंख के साइड में मैम बहुत खून आया था फिर भी मैम हमने पूजा अटेंड की थी अच्छे से मैम बहुत देर तक उसका मैम निशान भी आया अभी भी. ओके ग्रेट कि आप डरे नहीं थे दैट्स नाइस. पूर्वी एक्सक्यूज मी मैम. या मैम हमें मैम हमारे साथ तो कुछ नहीं हुआ था बट मैम हमारे फ्रेंड के साथ हुआ था हमें वो बताना है. ओके मैम हमारी फ्रेंड मैम हमारे साथ तो खेल रही थी मैम पार्क में एंड मैम वो मैम एक मैम हमारे पार्क में एक जगह है मैम वो पहाड़ टाइप है कुछ वो बच्चों के खेलने के लिए मैम वो बहुत ऊंची है हम लोग उस पर खेल रहे थे मैम मेरी फ्रेंड ऊपर से गिर गई थी तो मैम उसका हाथ मैम फ्रैक्चर हो गया था मैम हम लोगों के पास 3 हफ्ते का टाइम था ठीक करने को उसके हाथ को क्योंकि मैम तीसरे दिन हमारा बास्केटबॉल मैच था मैम हम लोग संडे को रोज बड़े पार्क में जाके वहाँ पे मैचेस खेलते थे मैम हम लोग हमेशा जीतते थे एंड मैम उसके बिना हमारी टीम कभी जीतती नहीं थी मैम तो मैम हमने 3 वीक्स तक ट्राई किया बट वो ठीक नहीं हो पाई मैम और मैम सिर्फ 2 डेज बचे थे मैम हमने बहुत ट्राई किया था लेकिन उसने हार नहीं मानी मैम हम लोग ट्राई करते रहे मैम जिस दिन हमारा मैच था उस दिन तक वो ठीक हो गई मैम जब हमने एक दिन पहले ट्रायल करके देखा तो मैम उसका पैर एकदम ठीक हो गया था मैम बस थोड़ी सी दिक्कत आ रही थी उसने कहा था कि मैं खेलूंगी क्योंकि ये मेरा सपना है कि मैं बास्केटबॉल में चैंपियन बनूं. दैट्स अमेजिंग. हार नहीं मानी थी मैम वो ठीक हो गई थी. वाओ That's nice for me. So I appreciate your friend for it. Okay, fine. So people, I just want to share one story here with you. We all have heard about Thomas Alva Edison. He has invented the bulb. Hai na? Hum sabko pata hai. But when he was in school, one day when he was coming back, uski teacher bulakar usko bolte hai, this is a letter, give it to your mama. And he gives the letter to the mama. Wo padhta nahi hai usme kya hai, kya nahi. Mama ko de deta hai aur
जैसे हम होते हैं स्कूल से घर आए इधर उधर वी स्टार्ट रोमिंग एंड प्लेइंग राइट ही इज आल्सो डूइंग द सेम तो खेलते खेलते वो ऑब्जर्व करता है कि जो उसकी मम्मा है ना वो क्राई कर रही है लेटर रीड करते हुए वो जाके मम्मा से पूछता है मम्मा क्या हुआ व्हाई आर यू क्राइंग मैम ने क्या लिखा है तो उसकी मम्मा ना स्माइल करके कहती है कि आपकी मैम ने लिखा है योर सन इज अ जीनियस एंड वी डोंट हैव सो मेनी टीचर्स एंड दीज मेनी रिसोर्सेज कि हम आपके बेटे की हेल्प कर सके पढ़ाई में उसे अच्छे से पढ़ा सके तो आप उसे खुद पढ़ाओ उसे स्कूल नहीं भेजो एंड हिज मदर्स वन वर्ड जीनियस एवरी टाइम शी यूज टू से दैट ही एक्चुअली बिकेम वन उन्होंने इन्वेंट किया बल्ब राइट एंड ही इज कॉल्ड द जीनियस बट जो एक्सपेरिमेंट उन्होंने किया था बल्ब बनाने के लिए वो 200 बार किया था 200 times. So it was 200th time when he was successful and he could finally invent the bulb. And he did not give up. So one day when he was cleaning his bench, now he's a known scientist, he's labeled as a genius. So when he was clearing his this desk, in one of the drawers, he found an old letter. उसने खोल कर देखा वो उसके स्कूल से था और उस लेटर पर लिखा था Your child has a mental illness. He does not understand anything. Please don't send him to school. और ये लेटर उसके टीचर ने भेजा था उसकी मम्मा के लिए अगर उसकी मम्मा ये बात मान लेती तो या कभी एडिसन एज जीनियस पर्सन बन पाता क्या वो कभी बल्ब इन्वेंट कर पाता नहीं राइट सो द लेसन वी लर्न फ्रॉम दिस स्टोरी इज दैट पीपल विल से यू कांट डू इट बट यू गॉट टू बिलीव इन योरसेल्फ दैट यू कैन डू इट इसलिए दूसरों की बात सुनकर हमें कभी गिव अप नहीं करना चाहिए एडिसन की तरह वी शुड जस्ट मूव ऑन एंड ऑन एंड वी कैन अचीव एनीथिंग इन लाइफ एंड ऑल्सो व्हेन वी डोंट गिव अप वी गिव अ न्यू मीनिंग ऑफ सक्सेस तो सक्सेस का मतलब रिजल्ट पाना नहीं होता सक्सेस का मतलब वो स्टेप्स लेना होता है जो हम अपने आउटकम की तरफ जाने के लिए लेते हैं तो अगर मैं स्टेप ही नहीं लूंगी कोई मैं एक्शन ही नहीं लूंगी कोई तो मैं जीत ही नहीं रही मैं एक्शन अगर लेती हूँ तो आई एम सक्सेसफुल आउटकम आएगा या नहीं हम स्टेप्स को एनालाइज करके देख सकते हैं राइट वो हम स्टेप्स को एनालाइज करके देख सकते हैं कि एक्शन जो हम ले रहे हैं वो ठीक है या नहीं बट सक्सेस इज अ जर्नी एंड नॉट एन आउटकम सो विद दिस मैसेज आई वुड लाइक टू वाइंड अप विद टुडेस सेशन आई विल जस्ट शेयर द होमवर्क विद यू Your homework is read page 46 and do page 43 and 47 of your book. So, see you all. Have a wonderful day. Enjoy your day. Bye-bye. Bye, people.